ऐसे तो नहीं हो पाएगा ना ये। अभी क्या करूं? मेरी नाक के अंदर फुल थपाटे मार के चले गई है। यस। हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप लोग सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, अपने घर में खुश होंगे और बहुत ज्यादा अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे गाइस। तो गाइस आज मैं तुम लोगों के लिए लेके आई हूं बहुत ही मजेदार सा चैलेंज, जिसकी मुझे बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी। तो गाइस मैंने सोचा कि मैं ये रिक्वेस्ट जरूर पूरी कर दूं, क्योंकि इसकी बार बार रिक्वेस्ट आ रही थी। तो गाइस लेट्स स्टार्ट द चैलेंज। मुझे सबसे पहले तो कमेंट में ये बताओ ना कि तुम लोग का रमजान कैसे गुजर रहा है, होली की कितनी तैयारियां हो चुकी हैं। बहुत सारी जगह पे तो होली मना भी रहे हैं। मुझे कल मेरे लाइफ में एक बंदा बता रहा था कि वो कहीं पर गया और उस वहां पे होली मना के आया कुछ फॉरेनर्स के साथ। खैर गाइस मुझे कमेंट में ना बहुत ज्यादा और सजेशंस भी चाहिए तुम लोगों की, और हेल्प चाहिए, सपोर्ट चाहिए। तो गाइस मेरी वीडियो को लाइक कर दिया करो प्लीज। वॉच करने के बाद लाइक भी करना होता है, वीडियो को लाइक कर दिया करो और अपने फ्रेंड्स के साथ कर दिया करो शेयर। ये आ गया है तुम लोगों का रिक्वेस्टेड चैलेंज, फर्स्ट वाला।